Please subscribe to Kids Zone YouTube channel and don't forget to press the bell icon to never miss an update. Kids Zone Pakistan. चाहत से कर ले हासिल उसे, रोके न कोई हमें, जाना है उस पार, आएगा वो दिन भी जब सब मारेंगे, हिम्मत है कर तो फिर मंजिल भी हम पालेंगे, है हम ये कर दिखाना हमसे ही है ये ज़माना। हेलो, कैसे हो कजिन फ्रेडी? हैरियट, चैरियट, उठ जाओ कजन, वरना तुम इसे मिस कर दोगे। क्या मिस करूंगा? हे! रुको, वापस आओ। जमीन से 2.2 मीटर और कोई तोड़ फोड़ का निशान भी नहीं है। क्या कहा आपने? अब ये ठीक कैसे होगा? वो जगह तो वाकई बहुत अच्छी है, बस कुछ फजूल सामान यहाँ रखा हुआ है, उसे निकालना होगा। क्या मतलब? क्या? रुके रुके रुके, आप यहाँ नहीं जा सकते, ये मेरा कमरा है। क्या ये सारी चीजें असली हैं? हाँ, लेकिन आप कौन हैं? हटो यहाँ से। ये आखिर हॉलिंगटन में हो क्या रहा है? मुझे क्या पता? ये बच्चे कौन है? ये बदमाश मेरे कजन्स हैं, हैरियट, चैरियट। हे, क्या ये तुम लोगों ने किया है? ये बहुत गलत बात है। ओह, कितना कमाल का है ना? क्या ये भी बिकने के लिए है? ये बिल्कुल गलत बात है प्रिंसिपल लुपिन। हाँ, मेरे भी कुछ ऐसे ही ख्यालात हैं। आगे बढ़ने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है मिस एफिया की। अंकल हॉटस्पर, ये सब क्या हो रहा है? फ्रेडी, एक काम करो, इन शरारती बच्चों पर जरा नजर रखना, ठीक है? क्योंकि इन्हें स्कूल से फिर निकाल दिया गया है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मेरा खास दिन बर्बाद हो जाए। खास दिन? मैं आप सब लोगों को वेलकम करता हूँ ऑक्शन डे पर हॉलिंगटन एकेडमी के। क्या आप सेल कर रहे हैं हमारा स्कूल? आप ऐसा नहीं कर सकते। क्या ये कर सकते हैं? अफसोस, ये मेयर भी है। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं ये करूँगा। तुम लोगों को अंदाजा भी नहीं है कि इस टूटी फूटी एकेडमी को चलाना कितना मुश्किल काम है। मेरा मतलब है कि कितनी खूबसूरत और हिस्टोरिकल एकेडमी है ये एकेडमी हमें बैंकक्रप्ट कर देगी। और क्या चाहते हो तुम सब? लेकिन हम सब कहाँ जाएंगे फिर? तो फिर बोली शुरू की जा रही है $2 मिलियन से। $2 मिलियन, हाथ उठाए कौन तैयार है? $2 मिलियन। तो यहाँ पर किसी ने हाथ उठाया है $2 मिलियन के लिए। ओह, ये तो बहुत यंग बॉय है। अंकल हॉटस्पर हमें हमारे स्कूल से निकाल रहे हैं। तो अब बोली शुरू होती है $2.1 मिलियन से। जी हाँ, 2.1 मिलियन। तो फिर बताइए कौन तैयार है इस बोली के लिए? एक और यंग इन्वेस्टर। ये हमारा घर है। ओह नो, ये हमें पढ़ाई से रोकना चाहते हैं। हमें इन्हें रोकना होगा। हमारे फ्यूचर का सोचे। तो क्या यहाँ कोई सीरियस है इस बोली के लिए? $5 मिलियन। यहाँ पर हेलो स्वीटी, अब तो ये मुझे ही मिलना चाहिए। ये मेरी खुशकिस्मती है। फिर ये एकेडमी हो रही है दुनिया की मशहूर शेफ एंजली चैम्प्स के नाम। नो अंकल हॉटस्पर, प्लीज, आप क्यों तो फिर फैसला हो गया। एकेडमी इनकी हुई।
डियर फैंस, मैं हूँ एंजेली चैम्स और मैं यहाँ किसी चीज को खराब करने नहीं आई, बल्कि इस हिस्टोरिकल प्लेस की खूबसूरती को बरकरार रखूंगी ताकि यंग जनरेशंस फायदा उठाएं। ये सुनने में तो बुरा नहीं लग रहा। डैड को इसके बारे में बताना होगा। हेलो एवरीवन, आज मैं लाइव आ रही हूँ अपने न्यू एक्साइटिंग गॉथिक रेस्टोरेंट से और यहाँ मिलेगा आपको थिएटर, बहुत सारा फन और हिस्टोरिकल रेसिपीज से बना खाना। यकीन नहीं आ रहा मुझे अपने भाई पर। उसने कैसे फैसला कर लिया हॉलिंगटन को बेचने का। ये फैसला करके उसने हम सब मेंबर्स के एतमाद को ठेस पहुंचाई है। आखिर ऐसा क्यों कर रहा है वो? तो आप उन्हें रोक लेंगे ना? तुम देखो सर, आप करता क्या हूं मैं। हॉटस्पर, कहाँ हो तुम? हॉटस्पर! डैड, आराम से। प्रोग्रेस, यही तो मेरा भी सबसे बड़ा मकसद है। मैडेमोजेल्स चैम्प्स एक नया रेस्टोरेंट होगा जो मिलफर्ड की शान में इजाफा करेगा। हॉटस्पर, मुझे तुमसे बात करनी है, उठ जाओ। एक्सक्यूज मी, 1 मिनट रुकिएगा। मुझे लगता है कि आपको इन बच्चों का भी इंटरव्यू लेना चाहिए। शायद ये कुछ बता सके। तो बताइए, आजकल के स्टूडेंट्स को किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है? कहाँ लेकर जा रहे हो मुझे? तुमने ही तो कहा था कि बात करनी है, तो अब कहो क्या बात है। हॉटस्पर, निकालो मुझे फौरन यहाँ से। जरूर निकालूंगा, बस एक बार एकेडमी को बिक जाने दो। नो हॉटस्पर, बात सुनो मेरी, मुझे बाहर निकालो। इसका काम तो मैंने कर दिया। अब तुम दोनों को उस चालाक लड़के फ्रेडी पर नजर रखनी होगी और मैं एक पूरी देंगे। क्या फिर आप हमें वर्ल्ड टूर पर ले जाएंगे? इससे भी अच्छा, मैं तुम दोनों को अपने नए रेस्टोरेंट की ओपनिंग में वीआईपी बनाकर ले जाऊंगा। कितना वीआईपी? वीआईपी से भी ज्यादा वीआईपी। देखना, तुम लोगों को बहुत मजा आएगा। ठीक है। और ये आइसक्रीम इतनी महंगी क्यों हो गई? हाँ, और आप लोगों को अंदाजा भी है कि एक 14 साल के बच्चे को कितनी पॉकेट मनी मिलती है? बताइए। क्या कह रहा था? डैड कहाँ है? वो तो कुछ बड़ों के पास जाने की बात कर रहे थे, वहीं गए हूँ। अब हटो तुम। बड़ों के पास? वो लोग तो फैसला लेने में बहुत देर लगा देंगे। हमारे पास कितना टाइम होगा? मिलफर्ड के कोड ऑक्शन सबसेक्शन 10B के मुताबिक हमारे पास कल शाम सिर्फ 6 बजे तक का वक्त है। मतलब सिर्फ एक दिन बचा है अंजलि को मनाने के लिए कि वो हमारे स्कूल में अपना रेस्टोरेंट ना खोले। सही कहा। लेकिन हम ये करेंगे कैसे? वेल गाइस, मेरे पास इस मसले का एक हल है जो फेयर भी है और यकीनन काम भी करेगा। हाँ, समझ गई। हम उसे खत्म कर देते हैं। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। हम उसे सिर्फ डराएंगे। हाँ, ये भी ठीक है। कोई भी ऐसी जगह नहीं खरीदना चाहेगा जहाँ पर वेयरवुल्फ्स रहते हो। लेकिन हम इन वेयरवुल्फ्स को कहाँ ढूंढेंगे? तुम्हारा मतलब हम? चलो गाइस, चलकर अपने स्कूल को बचाएं। आइवेन, क्या हुआ तुम्हें? कुछ नहीं, मैं ठीक हूँ। तुम जाओ, मैं बस अभी आता हूँ। जाओ। Come on! ये तो डैडी को बताना होगा। क्या आप सुन रहे हैं डैडी? एक अच्छी न्यूज़ है। बहुत खतरनाक प्लानिंग कर रहे हैं ये लोग। क्या तुम्हें इससे अच्छा स्टेक नहीं मिला था? हाँ, जवाब दो। शेफ, ये स्टेक बहुत जूसी है। बहुत अच्छी बात है, लेकिन तुम बार बार ये भूल जाते हो कि ये मेरा रेस्टोरेंट है और इसमें सब कुछ अलग होना चाहिए। जैसे प्रोमिसन चीज। मैं खाने की बात नहीं कर रही हूँ बेवकूफ। मुझे यहाँ पर रखने के लिए कोई अलग चीज चाहिए जिसे सब देखकर कहे ओ ला ला। समझ गया शेफ। ये क्या? डॉग्स मेरे किचन में?
इन्हें निकालो वरना ये मेरा नाम खराब कर देंगे। निकलो यहाँ से फौरन। दूर रहो यहाँ से, दोबारा यहाँ मत आना। ओके गाइस, शुरू हो जाओ। नाइस डॉगीज, दूर रहो मुझसे, मेरे करीब मत आना। ये काम कर रहा है, अब प्लान भी शुरू करो। यस, उसे खत्म कर दो। क्या? पीछे हटो। तुम लोगों ने अगर इस डील को रोकने की कोशिश की तो पछताओगे, क्योंकि मैं तुम लोगों को फिर नाइट पेट्रोल का हिस्सा नहीं बनने दूंगा। ओह, ये तो कमाल हो गया। लेकिन अंकल हॉटस्पर, मैं ही यहाँ का मेयर हूँ और मैं जो चाहूंगा वही होगा यहाँ पर। ट्रफल्स, ओह, मक्खन वाले ट्रफल्स। वाओ, परफेक्ट गॉथिक सेंटरपीस, एक जिंदा वुल्फ। हमारे पास और कितना वक्त है? बस कुछ ही घंटे बचे हैं फ्रेडी। आखिर डैड अब तक वापस क्यों नहीं आए? वेट, डैड अपने बड़ों के पास गए ही नहीं। बताओ वो कहाँ है? हम तुम्हें ये क्यों बताएं? ये कुछ बोलना चाह रही है। थोड़ा रिलैक्स हो जाओ मिस्टर वुल्फ, मैं तुम्हें आजाद नहीं छोड़ सकती वरना तुम नुकसान पहुंचाओगे और ये कोई अच्छी बात नहीं। मुझे यकीन है कि खाना खाने के बाद तुम मजीद रिलैक्स हो जाओगे। ये तुम्हें किसने पहनाया? क्या तुम्हारा कोई ओनर है? अब तुम पुरानी जिंदगी भूल जाओ मिस्टर वुल्फ, आज से तुम्हारी न्यू ओनर मैं हूँ। अब तुम सुकून से खाना खाओ माय डियर वुल्फ। ओह लला, आने में इतनी देर क्यों लगा दी? इनकी वजह से। वो कहाँ है मेरा भाई इस वक्त? इन्हें वीडियो दिखाओ फ्रेडी। हाँ, आपको ये देखना चाहिए डैड। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? मेरे पास आप सबके लिए एक बहुत ही एक्साइटिंग सरप्राइज है। आज यहाँ पर बहुत सारे लोग इनवाइटेड हैं, What? मेयर और क्या ये VIPs भी शामिल हैं। मून बैंड है? क्योंकि आज मैं अपने रेस्टोरेंट में मीडिया और मेहमानों के सामने पेश करने जा रही हूँ एक बहुत ही यूनिक चीज। हॉटस्पर? वो उन्हें डिस्प्ले के तौर पर रखना चाहती है। और वो दिन का वक्त होगा, वो सबके सामने ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे। हर कोई जान जाएगा कि वेयरवुल्व्स रियल है। लिसन, जाकर निकालो उसे वहाँ से। हम? मैं चला जाता तुम दोनों के साथ, लेकिन इस व्हीलचेयर के साथ कैसे जाऊँ? हाँ, लेकिन हमारे स्कूल का क्या होगा? देखो, बात बढ़ चुकी है स्कूल से फ्रेडी, जो हर एक के लिए खतरे का बायस है। आइए तशरीफ लाइए। अपने कपड़े तो देखो पेंगुइन। माफ कीजिएगा, मैं समझ रहा था कि मैं खुद तशरीफ मेरे ख्याल से तुम्हें मालूम नहीं, हम दोनों डिप्टी मेयर और हैं। हमें मेयर ही समझो। ठीक है। आइए आइए, तशरीफ लाइए। ओके, सबको प्लान याद है ना? यस, उसको खत्म करना है। नो, हमें अंकल हॉटस्पर को ढूंढना है। मैं और बैटी जाकर नीचे ढूंढेंगे। किटी, एगी, ओमा, तुम लोग रूम चेक करो। आइवन, वैंडी, विंस्लो, तुम लोग गार्डन में। तुम्हें बॉस किसने बनाया है? क्या? मैं तो बस पूछ रहा था। मेरा प्यारा वुल्फ कौन है? तुम ही हो। शेफ, सारे मेहमान आ चुके हैं। तुम आराम करो मेरे वुल्फ,
मैं अभी वापस आती हूँ। आई होप आप लोगों को यहाँ मजा आ रहा होगा। एंजॉय करें। ओह, इतने छोटे बच्चे। क्या मैं पूछ सकती हूँ तुम लोग अंदर कैसे आ गए? देख नहीं सकती, वीआईपी से हम दोनों। सही कहा, लोग हमारे फैन हैं, तो बेहतर है जो हम कहें वो ला कर दें। 2 लेमनेड जल्दी, बगैर बर्फ के। यहाँ की सबसे अच्छी डिश कौन सी है बताओ? और खास से हमारा मतलब सबसे महंगी। इस रेस्टोरेंट की खास डिश रबडी बूफ है। ओके, बस जो भी लेकर आना वो बहुत अच्छा हो, अदरवाइज नो। अच्छी खुशबू आ रही है। इस तरफ तशरीफ लाइए। ये बर्फ की आवाज तो अंकल हॉटस्पर की है बेटी। अंकल हॉटस्पर, हमें यहाँ से निकलना होगा। एंजेली आपको सबके सामने डिस्प्ले के तौर पर रखना चाहती है। हम इन्हें बाहर कैसे लेकर जाएं? ये सिल्वर, इससे ये ट्रांसफॉर्म नहीं होंगे। तो चलें अब। जल्दी उठे अंकल। नहीं उठ सकता, मेरा पेट भरा हुआ है। हाँ? रुक जाओ, ये मेरा है। तुम अंकल को लेकर जाओ। नहीं, पहले तुम्हें मुझसे मुकाबला करना होगा। क्या तुम मुझसे मुकाबला करना चाहते हो? चैलेंज एक्सेप्टेड। जल्दी। मैं कोशिश कर रही हूँ। कोई है जो मदद करे? चलो ट्रेन में डालो। ये तो फंस गए। इनकी हेल्प करनी होगी। सब मिलकर पुश करो। रेडी? 1 2 3। अब ठीक है। पहले तुम जाओ। नहीं, पहले तुम। रुक जाओ, तुम उसे नहीं ले जा सकते। लॉन्ग लिव हॉलिंगटन। मुझे तुम जाने दो। मेरे वुल्फ को कहाँ लेकर गए हो? ना तो वो वुल्फ तुम्हारा है और ना ही ये स्कूल। हाँ, बिल्कुल मेरा है डियर। तुम्हारे लिए अफसोस हुआ मुझे। रेडी, चलो। हमें वो मिल गए। यहाँ की सर्विस बहुत ही स्लो है। 1 स्टार माइनस। और डेकोरेशन तो देखो। मुझे तो लग रहा है मिनी जू आ गए हैं हम। लेमनेड जाने में थोड़ी सी देर लग जाएगी। तुम एक कुक हो लेकिन अच्छी फाइट कर लेती हो। कुक, हाउ डेयर यू? मैं हूँ शेफ। यस, प्लीज एंजॉय करें। हमारा सेंटरपीस और खाना सब बहुत अच्छा है। वाह, क्या बात है। जल्दी करो, लोग इंतजार कर रहे हैं खाने का। जी शेफ, मैं लेकर आ रहा हूँ।
तुमने वुल्फ को बचा लिया लिटिल किड, लेकिन लोग अभी भी इसी रेस्टोरेंट में रहना चाहते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। चलो अब तुम्हारा खेल खत्म हुआ। परफेक्ट टाइमिंग। मेरी स्पेशल डिश रमटी बूफ। ये लीजिए। जीरो रेटिंग। ओह नो स्टार। जराये के मुताबिक मशहूर जमाना शेफ एंजेली शॉप शहर छोड़कर चली गई और रेस्टोरेंट को करवा दिया है क्लोज्ड, और इसकी वजह बताई गई है अनहाइजेनिक फूड। आपने बिल्कुल सही कहा। एक डॉगी ने इनकी रेपुटेशन कर दी है बर्बाद। अब क्या होगा? ये सब तो एक गलत फहमी थी। मैं इस अकेडमी को बेचना नहीं चाहता था। वो तो उस शेफ ने मुझे अपनी बातों में फंसा लिया था। बस आउच। ये नहीं सुधरेंगे। बस मैंने फैसला कर लिया है। मैं इन बच्चों को बोट कैंप में भेज रहा हूँ, फौरन मंगोलिया के। नहीं हो सकता, बचाएं। थैंक यू फॉर दैट अपॉलॉजी हॉटस्पर। जैसा कि स्कूल भी वापस मिल गया है, तो जिनकी कमी थी वो भी आ गई हैं। बहुत शुक्रिया, वापस आकर अच्छा लगा।